ये 2020 की गाड़ी है लैंड क्रूजर। देखो भाई, ये इसकी चाबी है और नई गाड़ी में तार काट दी है, मालूम के। ये पार्किंग के तार है, ये ब्रेक लाइट का, ये रिवर्स का। नई गाड़ी है 2020 मॉडल, तीसरे महीने में। ये इसका खुला पड़ा, 260 की स्पीड है इसमें, फुल्ली ऑटोमेटिक है। देख सकते